नमस्कार दोस्तों, टेक बैनर चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए लाया हूँ ये जो बोट का वायरलेस हेडफोन है, ब्लूटूथ हेडफोन है, इसके अंदर के पार्ट्स के बारे में जानकारी और इस इसकी मैंने बैटरी भी रिप्लेस करके दिखाई है आपको। ठीक है दोस्तों, आइए मैं आपको बताता हूँ पूरे आगे आने वाले वीडियो में कि कैसे आपकी ये जो बैटरी देख रहे हो, इस बैटरी को मैंने कैसे रिप्लेस किया है एक दूसरी बैटरी के साथ। ठीक है दोस्तों, चलिए मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको आगे दिखाता हूँ दोस्तों। दोस्तों ये ब्लू कॉटन जो देख रहे हैं, ब्लू वाला, ये कपड़े का है। इसे एयरबड्स कहते हैं। ये हमारे कान वाला हिस्सा है, कानों पे जो लगता है। ये इसे पहले सबसे पहले आप ऐसा 360 डिग्री घुमा लेवे। ठीक है, इसके बाद आपको एक साइड से निकालना चालू करना है। ये आप देख सकते हैं वीडियो में। इस तरह से एक एक साइड से निकालते निकालते पूरा धीरे धीरे खींच के पूरा निकाल लीजिए। ठीक उसी तरह आपको ये दूसरा भी निकाल लेना है। ठीक है, ये एक निकाल दिया मैंने, अभी मैं दूसरा भी निकालूंगा। पहले एक साइड से थोड़ा निकाल ले, फिर धीरे धीरे करके उसे आगे बढ़ाते बढ़ाते पूरा निकाल ले। जी हाँ, देखिए ये पूरा मैंने निकाल लिया। एक स्पीकर पे 3 नट है, एक स्पीकर पे 3 नट है। आइए इसे हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे वीडियो थोड़ा भगा के दिखा रहा हूँ, वीडियो लंबा ना हो इसके लिए। ठीक है, ये एक खुल गया। ठीक उसी तरह दूसरा भी खोल लेते हैं। दो खुल गया। तीन, टोटल 6 नट खुल गया हमारे दोस्तों। आइए दोस्तों पहले इसे ओपन कर लेते हैं हम। ये ये आप देख रहे हैं जो सिल्वर कलर का आपको दिख रहा है, बैटरी है। दूसरा ओपन करते हैं। इसके अंदर ये जो ग्रीन कलर का है, ये सर्किट है, मदरबोर्ड है। इसके अंदर काफ़ी बहुत पतली पतली वायर है। ये फॉल्टी बैटरी है जो इसके अंदर पहले इंस्टॉल थी, और ये बैटरी नया बैटरी हमने इंस्टॉल्ड किया है दोस्तों। ये रिंग निकाल लेते हैं। इसे इस तरह पकड़ के ये ग्रीन वाली प्लेट भी ओपन कर लेते हैं। 2 नट है, दोनों को खोल लेते हैं। ये दूसरा भी। इसे आसानी से ऊपर खींचिए, बड़े ही आराम से खींचना। पतली पतली वायर है, कोई वायर टूट ना जाए। दोस्तों आइए इसके ऊपर जो पार्ट्स हैं इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि कौन सा पार्ट क्या क्या है। ठीक है, सबसे पहले आप ये जो देख रहे हैं ये ब्लूटूथ आईसी है। ये ऑडियो इनपुट, चार्जिंग पोर्ट, वॉल्यूम प्लस माइनस, और ये प्ले पॉज। और इसी के बगल में ये जो देख रहे हैं आप, ये एलईडी नोटिफिकेशन। और ये जो आप वायर देख रहे हैं, ये दोस्तों राइट साइड से होके लेफ्ट साइड में गई है, इस एक स्पीकर से दूसरे स्पीकर की ओर। ये काफ़ी बहुत पतली वायर है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए इसे ओपन कर रहा हूँ, निकाल रहा हूँ, वायर को बाहर निकाल रहा हूँ। इसे बड़े ही अच्छे तरीके से अंदर फिट किया गया है। इसे आराम से निकालें। कभी कभी क्या होता है, ये वायर अगर कट जावे तो एक साइड में बजता है और एक साइड में नहीं बजता है। तो कभी कभी ये इस वायर की वजह से भी हो सकता है। इस वायर को भी चेक कर लें आप कि ये वायर कहीं से डैमेज तो नहीं है, कटी तो नहीं है। कभी भी ये वायर डैमेज होती है तो एक साइड बजेगा और एक साइड नहीं बजेगा स्पीकर, ये आपको दिक्कत आ सकती है। या फिर अंदर से अगर कभी कभी वायर भी निकल सकती है, उसे भी आप देख सकते हो कौन सी वायर निकली है। फिर उसे हम शोल्डर के जरिए ठीक कर सकते हैं, शोल्डरिंग कर सकते हैं। दोस्तों इसे आप फिट कर लेते हैं। ये बैटरी मैंने बदली कर चुकी है, फॉल्टी है। ये बैटरी पहले इसमें इंस्टॉल थी, और जिसमें जो बैटरी लगी हुई है इसे मैंने नया डाला है। ये मैग्नेटिक स्पीकर है दोस्तों। आइए इसे फिट कर लेते हैं, ग्रीन चिप को। ये एक स्क्रू फिट कर लिया। ज़्यादा टाइट ना करें, जहाँ तक हो रहा है आसानी से उतना ही टाइट करें, ज़्यादा फोर्स ना करें। ये इसके ऊपर रिंग लगा देवे। रिंग लगाते वक्त दोस्तों
इसके जो 3 स्क्रू ड्राइवर के जो होल है उसे मैच करना है। इस स्पीकर वाले हिस्से पे भी 3 होल है, उसे भी मैच करके लगाना है। 1 2 3, इसको इधर के 3 से मैच करके लगाना है। ये इस तरह से आपको फिट करना है। इसके ऊपर के नट लगा लेते हैं 3। दोस्तों मैं वीडियो भगा रहा हूँ, वीडियो लंबी ना हो इसके लिए। ठीक उसी तरह दूसरा भी फिट कर लेना है। स्क्रू लगा लेते हैं। दूसरा स्क्रू लगा रहे हैं। ये तीसरा। इसके हमने 6 स्क्रू फिट कर लिए। जिस तरह खोला था उस तरह पैक कर लिया। बैटरी रखते साइड में, खराब है। ये ईयरबड्स है, इसे इसमें लगाना है। लगाना थोड़ा दोस्तों मुश्किल होता है। इसे पहले एक साइड से चढ़ा लेना है, धीरे से। एक साइड से लगा लेने के बाद इसे धीरे धीरे आगे चढ़ाते जाएं। इस तरीके से पहले एक तरह से लगा लिया मैंने, आप वीडियो में देख रहे हैं। अब ये धीरे धीरे आगे सरकाते जाएं ऐसे, ये इस तरीके से। जब दोस्तों ये पूरा लग जाए तब इसे एक बार गोल घुमा दीजिए 360 डिग्री। जिससे क्या होगा, कहीं कुछ अगर नहीं फिट हुआ रहेगा, नहीं लगा रहेगा, कहीं अटक गया रहेगा, ऊपर रह गया रहेगा, वो अपनी जगह पे बरोबर आ जाएगा। इस तरह गोल घुमा लें ऐसे। ठीक उसी तरह दूसरा भी लगा लेते हैं। पहले एक साइड से थोड़ा सा चढ़ा लीजिए। अभी धीरे धीरे करके आगे सरकाते जाइए। दोस्तों मैंने पूरा फिट कर लिया है ईयरबड्स। ये लास्ट का इसे चढ़ा लेवे और इसके चढ़ाने के बाद गोल घुमा लेवे। जो भी है वो अपनी जगह पे बरोबर एडजस्ट हो जाएगा ऐसे। ठीक है दोस्तों, फाइनली अभी इसे चेक करने की बारी आ गई है। आइए मैं इसे मोबाइल के साथ कनेक्ट करके आऊँ, आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ कनेक्ट हो रहा है क्या। इसे मैंने ऑन कर लिया है। मोबाइल में सेटिंग में जाएं, ब्लूटूथ ओपन करें और सर्च करें इसे। आपको यहाँ पे नाम दिख रहा होगा बोट, उस पर क्लिक करना है। पेयरिंग हो रहा है, पेयरिंग के लिए पूछेगा, यस करना है, पेयर पे क्लिक करना है। ये पेयर पूछा, पेयर करेंगे। कनेक्टिंग कनेक्टेड, जी हाँ, ये कनेक्टेड हो चुका है दोस्तों। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। लाइक करें, शेयर करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए ना भूलें। यदि कुछ डाउट रह जाता है दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों।